हमारे घर के किचन में इतने मसाले हैं जिसमें कि बहुत ही गुण है, हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। उनसे ही आज हम घर पे हमारे लिए कफ सिरप बनाकर रेडी करेंगे। इसे बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही इजी सामग्रियों से हम इसे बनाकर तैयार कर सकते हैं। ये सब सामान हमारे किचन में आराम से मिल जाता है। अभी के दिनों में बच्चे बड़े सबको बहुत ज़्यादा खांसी, सर्दी, कफ हो रहे हैं, तो आप इसे इस तरह बनाकर उन्हें पिलाएंगे तो उन्हें बहुत ही फ़ायदा होगा। ये हमारे किचन में मिलने वाली सामग्री से तैयार हुआ है, तो इसके कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है जो कि आजकल बाज़ार में मेडिसिन में होते हैं। ये आप छोटे बच्चे, बड़े सबको आराम से दे सकते हैं। इसे किस तरह लेना है या फिर किस तरह बनाकर तैयार करना है, ये आप वीडियो में एंड तक ज़रूर से देखें। उसके लिए हम लेंगे ये 5 तेज़पत्ता। ये छोटे साइज़ के हैं इसलिए हमने 5 लिए हैं, अगर बड़े हों तो आप 3 लें। 1 इंच का टुकड़ा मुलैठी का, ये भी खांसी के लिए बहुत ही अच्छी रहती है। इसे अगर आपको खांसी आए तो आप इसे मुंह में दबा के रख लें तो खांसी रुक जाती है। 7 दाने गोल मिर्च के, 5 लौंग, आधा इंच का टुकड़ा अदरक का और 10 से 12 पत्ते तुलसी के। आपके पास जो भी तुलसी हो वही ले लें, पर अगर श्याम तुलसी हो तो ज़्यादा अच्छी होगी। ये हमने एक छोटा सा टुकड़ा डली गुड़ का लिया है, बहुत ज़्यादा न लें, छोटा सा ही लें। इसे हम इस तरह बारीक बारीक काट लेंगे। सारे गुड़ को इस तरह बारीक बारीक काट लें। अब गैस को ऑन करें, फ्लेम को मीडियम में रखें और गुड़ को पिघलने दें। गुड़ पिघल रहा है, इतनी देर हम अदरक को धो लेंगे। तुलसी पत्ते को भी अच्छे से धो लेंगे। इन सबको धो के ही काम में लें क्योंकि इनमें धूल मिट्टी लगी हुई रहती है। तेज पत्ता को भी धो लें और मुलैठी को भी धो लें। इन सबको अच्छे से हाथों से रगड़ते हुए धोएं। अब हम अदरक के टुकड़े को, मुलैठी को और तुलसी के पत्तों को, इन्हें हम स्टेम के साथ ही लेंगे, स्टेम को नहीं निकालेंगे। इन सबको अच्छी तरह से कूट लेंगे। अच्छे से बारीक करके इन्हें कूटे। देखिए इस तरह बिल्कुल बारीक कर लें इन्हें। इधर गुड़ भी हमारा अच्छी तरह से पिघल चुका है। अब इसमें हम 1 गिलास पानी का डालेंगे। पानी डालते ही गुड़ एक बार जम जाएगा तो उससे घबराए ना, ये गर्म होके फिर से पिघल जाएगा। फ्लेम को एक बार हाई में करें जब तक कि गुड़ पिघल ना जाए। इसे लगातार चलाएं। गुड़ पूरी तरह से पिघल चुका है। अब इसमें हम लौंग, गोल मिर्च, तेज पत्तों को इस तरह छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़कर डालें। फ्लेम को आप मीडियम में कर दें। हमने जो तुलसी पत्ता कूटा था उसे भी डाल दें। इन सबको डालकर एक बार अच्छे तरह से मिला दें और फ्लेम को मीडियम में ही करके इसे करीब 10 से 15 मिनट के लिए बॉईल होने दें, या फिर जब तक ये क्वांटिटी में आधा नहीं हो जाता तब तक इसे बॉईल करें। बीच बीच में इसे चलाते रहें। इसे बॉईल होते हुए 15 मिनट हो चुके हैं। देखिए क्वांटिटी में भी आधा हो चुका है। अब हम गैस को बंद करेंगे और इसे ठंडा होने देंगे। ठंडा हो जाने पे अब इसे हम छान लेंगे। सारे सिरप को छानकर अब इसके रस को हम
अच्छे से दबाकर निकाल लेंगे। जितना ज़्यादा से ज़्यादा रस हम निकाल सकें इसे दबाकर निकाल लेंगे। इस सिरप को इस तरह बनाकर आप कई दिनों तक स्टोर करके रख सकते हैं। आप एक बार में ज़्यादा क्वांटिटी बनाकर भी रख सकते हैं। हफ्तों तक ये कुछ भी नहीं होगा। इसे आप आराम से एक कांच के जार में स्टोर करके रखें। आप इस सिरप को छोटे बच्चे, बड़े सभी को दे सकते हैं। छोटे बच्चों को दें, 1 साल के बच्चों को तो आधा चम्मच दें, बड़े बच्चों को 1 चम्मच दें और बड़े इसे 2 चम्मच लें। आप इसे दिन में 2 बार लें। अगर आपको थोड़ी बहुत खांसी, सर्दी या कफ है तो 3 दिन में ही आपको आराम मिलेगा। अगर ज़्यादा है तो 5 से 7 दिन ले सकते हैं। इसे एक कटोरी में जिस भी क्वांटिटी में आपको लेना है या फिर देना है डाल लें इस तरह। अब इसे हल्का गर्म करके, बहुत ज़्यादा नहीं, हल्का सुसुम करके इसे पी लें। और इसे पीने के बाद 10 से 15 मिनट तक पानी बिल्कुल भी ना पिएं और दिन में 2 बार लें। इससे हमें बहुत ही फ़ायदा मिलता है। इसके कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है जो कि आप मेडिसिन में पाए जाते हैं। ये हमारे किचन में मिलने वाले सामग्री से बनी हुई है तो बहुत ही लाभदायक है।